अभी कुछ दिन पहले उत्तराखंड से फॉरेस्ट फायर्स के रिपोर्ट्स आ रहे थे। कुछ लोगों का ये मानना था कि ये कम्प्लीटली मैन मेड है और कुछ लोग ये कह रहे थे कि हीट वेव और बढ़ती गर्मी की वजह से हो रहा है। और अब उत्तराखंड से भयंकर बारिश, क्लाउड बर्स्ट और फ्लैश फ्लड्स के रिपोर्ट्स आ रहे हैं। दिस इज क्लाइमेट चेंज, and if this is not alarming, then what is? In the middle of all the election noise and IPL matches, we bring to you our detailed coverage of the forest fires in Uttarakhand. Watch the video on our YouTube channel on 11th of May at 3 p.m.